जब बारिश आती है तो छोटे पक्षी छिपने की जगह ढूंढते हैं, लेकिन एक बाज तूफान से डरता नहीं। वो अपने पंख फैलाकर बादलों के ऊपर उड़ जाता है। समस्याएं हर किसी के जीवन में आती हैं, लेकिन जीतता वही है जो उन्हें सीढ़ी बना लेता है। अगर आज परिस्थितियां आपके खिलाफ हैं, तो समझ लीजिए ईश्वर आपको और ऊंची उड़ान के लिए तैयार कर रहा है। तूफानों से मत डरिए, आता है। जीवन की चुनौतियों में विश्वास ही एकमात्र सहारा है। जब आप खुद को कमजोर महसूस करें, तो अपनी आस्था को